क्या होगा दोस्तों यदि हम एयर मैट्रेस में एक भारी भरकम ट्रैक्टर चढ़ा दें तो। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एक ट्रैक्टर का वजन 1800 किलोग्राम होता है। चलिए दोस्तों सबसे पहले हम इस एयर मैट्रेस में हवा भर लेते हैं। दोस्तों इस एयर मैट्रेस का वजन 4 से 500 ग्राम ही है। चलिए दोस्तों हम ट्रैक्टर को लाते हैं। तो ये क्या दोस्तों, इसकी तो हवा ही निकल गई दोस्तों। यह ट्रैक्टर का वजन नहीं सह पाई और फट गई। बस दोस्तों आज के लिए इतना ही। डू सब्सक्राइब फॉर चैनल।